India is known for its culture and diversity, for its splendid architecture and monuments, for its rich historical heritage. हाँ सामने जो रेवाकुंड दिख रहा है इसको नर्मदा रिवर मानते हैं। नर्मदा रिवर कैसे मानेंगे? रानी रुक्मती नर्मदा जी का दर्शन करने के लिए उसी बिल्डिंग पे जाना होगा। तब जाके बारिश के समय क्या रहेगा? कोहरा रहेगा, बादल छा रहेगा। But what is little known is that the country was also one of the biggest homes to dinosaurs. Millions of years ago, dinosaurs of different ages and sizes from different periods of time inhabited India. Central India along the Narmada River has a particularly vast fossil record. In the early 1980s, thousands of dinosaur eggs were discovered in Balasore North town of Gujarat. A dinosaur fossil park was later built there. Despite the discovery almost 40 years ago, there is very little that is known about these eggs and very little that has been done to conserve them. Why is that? And what are the threats faced by India's fossil treasures? We find out. Till wherever your eyes can see, everywhere you will find fossils and eggs of dinosaurs. This is approximately a 72 hectares fenced area where you will see fossilized remains of the prehistoric animals scattered all over the place. Alia Farhad Babi is a descendant of the royal family of Balasore. She has been deeply involved in the fossil conservation efforts in the area. She's also known as the Dinosaur Princess. This is a very important place because it is the hatchery as well as the graveyard for the dinosaurs. The dinosaurs lived in this region and they died here. So the number of eggs which have been found here is also a large number. And the eggs are of both sauropods and theropods. And they are very well preserved. We have in the same park, Balasore Park, there are some nesting sites and also very close to those nesting sites, but not very close, in fact it's about half a kilometer, you'll find the beds, the lamita beds in which you find the bones. So that's why people are saying that it's a birthplace and also a death place. Balasore was the second largest dinosaur hatchery in the world. This is the place which is the hatchery for the dinosaur eggs. The eggs are found here within the clutches, and the clutch consists of 5 to 7, 15 to 20 eggs, and they are still deeply embedded in the rocks. So the largest clutch that we have over here is consisting of around 7 to 8 eggs in one cluster. So this is the largest cluster that we have discovered over here. It's consisting of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eggs. As you can see, these are spherical in shape and they are probably from the sauropod dinosaurs. The sauropod dinosaurs laid spherical shaped eggs and the theropods eggs were generally oval shaped. Apart from the eggs, different bones have also been found, such as this limb bone, parts of a dinosaur's backbone, and many small bones which are still unidentified. One of the most exciting discoveries was of the bones of the local dinosaur, Rajasaurus narmadensis. So this is our very famous, Balasore's very famous Rajasaurus, which was a theropod dinosaur, a 30-foot stocky carnivore dinosaur which feasted on the long-necked sauropods which were also found in an area which I'll be showing you now, which is called the GSI pit. So the fossilized remains of both these theropods and sauropods were found in this pit. Approximately 400 bones were recovered from here, including the
brain case, the nasal horn, parts of the hind leg, the jaw with a lot of teeth, and all were recovered from here. So this you can see is one of the fossilized remains which is still embedded in the rock. This one. A research paper published in 2010 revealed the presence of another carnivore dinosaur in the area. From this pit, they found fossilized remains of 8 number of dinosaurs. They were probably from one herd, one family, and all these dinosaurs were of various ages, from an adult to a juvenile. And the research was done by Dr. Chatterjee, Dr. Rudra, and all, and when they excavated it and it was studied, and the papers were published by these Chatterjee, Rudra, and Novus, and all, and they identified this species as belonging to a carnivore dinosaur, which was not the Rajasaurus, but another dinosaur, which the name they gave was after the village of Rayoli, called Rayolisaurus gujaratensis. Remains of dinosaurs have also been found in Dhar district of Madhya Pradesh, around 250 kilometers from Balasanur. The local population of this area is instrumental in the protection of fossils that have been found here. High school physics teacher Vishal Verma has been leading the effort. My name is Vishal Verma, and here is a Haripad Anand Math, a small fossil museum. हमारे एक फॉसिल का एनजीओ है, मैं उसका डायरेक्टर भी हूँ, मंगल पंचायतन परिषद, जो फॉसिल के कंजर्वेशन के लिए काम करती है. इसके साथ मैं हायर सेकेंडरी स्कूल में फिजिक्स का लेक्चरर हूँ. द एरिया इज रिच इन फॉसिल्स ऑफ मरीन एंड प्लांट लाइफ फ्रॉम डिफरेंट प्री हिस्टोरिक एरास. डायनासोर फॉसिल्स वर फर्स्ट डिस्कवर्ड इन 1991. अबाउट अ डेकेड अगो 100 डायनासोर एग्स वर ऑल्सो फाउंड. एक मेरा एक स्टूडेंट था, वो चाहता था कि साहब हमें सारी साइट्स आप बता दीजिए, वो पीएचडी करना चाहता था. तो उस दौरान जो है सारी साइट्स बताने के दौरान जहाँ पर हमें डायनासोर के फॉसिल मिलने की गुंजाइश थी, उस तरह के रॉक्स थे, तो उसे वहाँ पर भी ले जाना हुआ. तो इत्तेफाक से पहले तो मुझे वहाँ पर कई दफ़ा जाने के बाद भी कोई डायनासोर में नहीं मिल पाया, पर उसके साथ जाने के बाद जो है हम कुछ दिनों तक जाते रहे और कुछ ही दिनों में हमारे 25 डायनासोर के अंडे मिल गए. फिर हाँ जी, तो फिर उसके बाद हमने वहाँ पर जो है काफ़ी सारे अंडे, 100 से अधिक अंडे कलेक्ट किए, काफ़ी सारे नेस्ट थे. तो इन सीटू और लूज हमारे पास बहुत सारा डायनासोर, सोरोपोड डायनासोर का क्रिटेशियस एज का मटेरियल था. तो धार जिले में हमें डायनासोर की मोटे तौर पे हमको 3 नेस्टिंग मिली हैं. एक करीबन यहाँ से 30 किलोमीटर की एरियल डिस्टेंस में है, और ये जो है जहाँ पर हम मूव कर रहे हैं, ये जो है डायनासोर की धार जिले की सबसे बड़ी नेस्टिंग है. यहाँ पे 65 हमको नेस्ट मिले थे. 2007 में हमें जो यहाँ पे हमको 100 लूज एग्स मिले थे, साथ में जो हमको इन सीटू नेस्ट थे वो भी थे. तो ये अपने आप में बहुत बड़ा अचीवमेंट था. ये एक मेस्ट्रिशियन टाइम एज का आप एक चट्टान देख रहे हैं जिसको हम लमेटा रॉक्स कहते हैं, और ये जो आपको इस तरह से एक सर्कल जैसे आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, एक बहुत ही थिन एक वाइट लेयर है, और ये बेसिकली डायनासोर का अंडा जो इसमें इंटैक्ट था, और ये जो है उसके डायनासोर के अंडे के जो छिलके होते हैं एक्शल्स, ये एक्शल्स हैं. इसका जो अपर हाफ है वो यहाँ से वेदरिंग या किसी और कारण से निकल चुका है, और जो लोअर हाफ है वो इसके अंदर इंसिटू है. तो आप देख रहे हैं यहाँ जो एक देख रहे हैं आप, एक कटोरे जैसा एक स्ट्रक्चर है, यहाँ पूरा जो अंडा था वो यहाँ से निकल चुका है, कुछ एक्शल्स यहाँ पर छूटे हुए हैं, आसपास एग के फ्रेगमेंट्स हमको जगह जगह छूटे हुए हैं. फिर जब जब हमें नेचुरल जो हमको इंस्टीट्यूट मिलते हैं इस तरह से मिलते हैं, फिर जब ये कहीं कमज़ोर लिथोलॉजी होती है तो हमको जो बाहर निकलते हैं हमको ऐसे कम्प्लीट इस तरह के हमको लूज एग्स मिलते हैं. ये आप एक्शल दानेदार जो देख रहे हैं, ये सोरोपॉड, टिपिकल सोरोपॉड डायनासोर के जो अंडे होते हैं, ये फुल्ली स्फेरिकल और परफेक्टली स्फेरिकल, और साथ में इसमें आपको ऐसे डॉटेड टाइप का आपको जो एक्शल डिटेल्स दिखते हैं. तो ये इस तरह के इससे निकला हुआ नहीं है, पर ऐसे ही नेस्ट से निकला हुआ एक लूज अंडा है.
The site has been declared protected as the National Dinosaur Fossil Park, consisting of an area of around 90 hectares scattered with fossils. इसमें आप देखेंगे कि ये दो डायनासोर के अंडे हैं, फिर दो अंडे हैं, फिर इस तरह से दो अंडे हैं, ये दो अंडे हैं। इस तरह से आप देखेंगे कि पेयर में और इस तरह से एक कर्वेचर शेप में जो है इनका एग लेइंग हुआ है। तो जब हमको बहुत सारे नेस्ट मिलते हैं और यदि वो अलग अलग डायनासोर के हैं तो हमको नेस्टिंग पैटर्न मिलते हैं, किसी में स्पायरल वे में अंडे देते हैं, किसी में रैंडम वे में होता है। और डायनासोर के बारे में सबको थोड़ा सा जान लेना चाहिए कि जिन एक ओविडक्ट होता है, एक डक्ट होती है जिससे अंडे निकलते हैं, उसे हम ओविडक्ट बोलते हैं। तो बर्ड्स में जो होता है वो सिंगल ओविडक्ट होता है, और जो डायनासोर जो होते थे उनके दो ओविडक्ट होते थे। तो हमको कहीं कहीं वो दोनों ओविडक्ट से एक साथ हमको अंडे का लेइंग मिलता है। तो ये एक अलग तरह का पैटर्न है हमें जो यहाँ पर दिखाई देता है कि साहब कि हालांकि ये पूरा अंडर स्टडी है पर हमको मोटे तौर पे अनुमान है कि साहब यहाँ पर दो दो अंडे देके इस तरह से वो आगे बढ़ता चला गया था। तो इस तरह के सुंदर करीबन 65 घोंसले इस नेशनल पार्क में हैं, और हर घोंसले से हमको अलग अलग तरह का इन्फॉर्मेशन डायनासोर्स के बारे में, और ना केवल डायनासोर बल्कि उस समय का जो पूरा बायोडाइवर्सिटी थी और उस समय का जो पूरा बायो था उसके हमको बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिलती है। The immense variety of fossils found in the area show what life was like when dinosaurs walked on planet Earth. ये जो आप लंबा सा एक स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये बेसिकली अरुकेरिया पोडोकार्पस, जो बड़े जाइंट साइज के जो ट्रीज होते हैं, पेड़ होते हैं, ये उसका एक फॉसिल है। ये हमने नर्मदा जो रिवर है उसका एक ट्रिब्यूटरी है, मान रिवर, ये मान रिवर बेसिन से हमने कलेक्ट किया है। ये खास इसलिए है कि ये उस समय के पेड़ हैं जिस समय डायनासोर्स यहाँ पर हुआ करते थे। तो ये यहाँ पर हमारा डायनासोर के समय का जो पूरा हैबिटाट है और वो पूरा प्रिजर्व है। ये जो फॉर्मेशन है जो हमें हिंदुस्तान में जो सेंट्रल इंडिया है या नर्मदा रिवर बेसिन के हमको अलॉन्ग जो हमको डायनासोर के अंडे मिलते हैं वो मेस्टिजन लमेटा रॉक्स हैं उसमें हमको मिलते हैं। ये जो है थोड़े से अर्लियर हैं, तो इन्हें जो है जिनका जो रेडियोएक्टिव डेटिंग है लगभग ये 70 मिलियन ईयर्स ओल्ड है, और डायनासोर के समय से पहले से जो डायनासोर के समय तक रहे। द मरीन लाइफ फॉसिल्स फाउंड हियर आर फ्रॉम डिफरेंट प्री हिस्टोरिक पीरियड्स। इफ यू लुक एट द जियोलॉजिकल हिस्ट्री दिस नर्मदा वैली इट वॉज वंस अ रिफ्ट वैली, सो इट वॉज द India, it underwent a sort of drop of the rocks, so which would result in a rift valley like you have nowadays. You have the East African Rift Valley in Africa, so which is a recent event, whereas we had this long ago, much more before the even the dinosaurs. And then this was reactivated in the Cretaceous, that is around 100 million years ago. So along this rift valley, the marine water incursion, the incursion of the marine waters took place. So the sea transgressed the land. So it happened around 100 million years ago. The marine fossils originate from this incursion. इसे आप देखिएगा जो ये जो ये आप इस तरह से देख रहे हैं इसमें काफ़ी सारे ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये शार्क के टूथ हैं और बहुत बड़ी तादाद में ये आपका जो है कोनिएशियन से लेकर लेट मेस्टिजन जो टाइम एज है उसमें हमें जो है बहुत बड़ी तादाद में समझ लीजिए 40,000 के आसपास हमने करीबन 4 साल में जो है शार्क टूथ कलेक्ट किए। ये सब एक जगह से नहीं है, एक जो शार्क का दांत है वो हमें किसी एक जगह से मिलता है, दूसरे दांत के लिए हमें उन रॉक्स के अंदर से जो ब्रिटल रॉक्स हैं या कभी हमें उनको गर्म ठंडा करके उसमें से जो है टूथ निकालने के मेथड होती है। तो ये करीबन जो है 10 से 12 फिट लंबे शार्क थे, और हमें 7 तरह की शार्क के हमको यहाँ पर इंटरनेशनल पेपर भी पब्लिश हुआ, और हमको 7 तरह की शार्क यहाँ पे
दांत मिले हैं काफ़ी बड़ी तादाद में। और जहाँ तक नेट पे डेटा अवेलेबल है और जो हमें ज्ञात है, इतना बड़ा जो है फॉसिल, शार्क के फॉसिल की डिपॉजिटरी कहीं नहीं है पूरे हिंदुस्तान में। ये जो शार्क हैं हमें सेनोमिनियन टाइम एज में मिल रहे हैं, और फिर उसके बाद जो है बीच में एक टाइम गैप आता है, उसके बाद जो हमें जो है ये कोनिशियन से लेकर लेट मेस्टिचियन तक हमको मिल रहे हैं। तो यहाँ पे अलग अलग टाइम एज के शार्क हैं, उसका इवोल्यूशन के चैप्टर्स यहाँ मिलते हैं। हम डायनासोर की बात करते हैं तो यहाँ हमें जो है प्री सेनोमिनियन एज के जो हमको यहाँ पर एबिलोसॉराइड के दांत मिले हैं। जब समुद्र नहीं आया था उस समय डायनासोर रहते थे, जब समुद्र आ जाता है टेरियन एज में, टाइम एज में, तो डायनासोर उसके आसपास थे, तो वो उनके जो है बोन रिमेंस बह के समुद्र में आ गए, क्योंकि समुद्र काफ़ी शैलो था। हमें उस समय के मिलते हैं जब वो समुद्र चले जाता है, उसके बाद फिर जो फ्रेश लैंड जो है एक्सपोज होता है उसमें जो है फिर डायनासोर नीचे आ जाते हैं इन वैली में। The beauty and widespread presence of these fossils has led to the development of interesting cultures around them. Worshipping of fossils is a common phenomenon in Dhar district. मेरे को लगा कि कोई रुद्राक्ष महादेव की पिंडी है, शिवलिंग जैसे आकृति थी, इसके चारों तरफ गोल गोल पिंडी है, तो रुद्राक्ष महादेव की पिंडी के रूप में सम्मार्क मतलब आज से करीबन 20 साल पहले मिला था ये मेरे को, 1998 से पहले 20 साल, तब से मैंने यहाँ नहीं रखा, घर पर ले उड़ा तो वहीं पर पूजा पाठ किया उसने। यहाँ से जब से थोड़ा ये मंदिर दीवार में यार खड़े किए चारों तरफ, तब से 2-3 साल से यहाँ रखा हूँ मैं, 2 साल से। काफ़ी सारे कॉलम्स टाइप के स्ट्रक्चर हैं, एक दूसरे से बिल्कुल लगे हुए हैं, और यदि आप इसको दूर से जाके देखते हैं इन सारे स्ट्रक्चर को, तो पूरा एक मैदान है आसपास, और बीच में एक छोटा सा एक हिली पोर्शन है, लंबा है, और एक छोटा सा एक लंबा टीला जाता है, उस टीले के बीचों बीच इस तरह के खंभे अंदर दबे होते हैं, यदि कहीं सर कुछ काम चलता है तो ये इस तरह से बाहर आ जाते हैं। ये बेसिकली बेसाल्टिक जो लावा होता है, मैग्मा होता है, उसके ठंडे होने से बनते हैं। हिंदुस्तान में शायद खासकर मध्य प्रदेश में तो इस तरह के काफ़ी सारे मिलते हैं, पर एक भी जो प्रोटेक्टेड डिक्लेयर नहीं है। नर्मदा पूरी जो है टेक्टोनिक एक्टिविटी, यहाँ पे पूरी जो सिस्मिक एक्टिविटी का अभी भी एक्टिव सेंटर है, और पुराने इस तरह के हमारे पास मॉन्यूमेंट और साथ में अलग अलग समय में हुए जो हैं इस तरह के मॉन्यूमेंट काफ़ी सारे उपलब्ध हैं, वो एज के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर नर्मदा में जो एक्टिविटी हुई उसको जानने के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक्चुअली यहाँ पर रोड बनाने का काम चल रहा था, इन्हें गिराना बहुत आसान होता है, हालांकि ये बहुत अच्छे प्रिजर्व हैं, कहीं कहीं थोड़े से ये वेदर्ड हो जाते हैं, तो इन्हें गिराना आसान होता है, इनकी गिट्टी बनाना आसान होता है। तो यहाँ पर ऐसा कुछ था कि ये पूरा इतना जो आप देख रहे हैं यहाँ पर पूरा इसको निकाल के गिट्टी बना ली गई, तो जब हमें पता हुआ तो फिर हमने इसको जो है कंप्लेन किया साहब। इवन जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर हैं जीवीआर प्रसाद, उन्होंने भी लिखित रूप में जो यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन से कहा था कि साहब इसको तोड़े ना, पर एक्चुअली वो जिन अफसर को हम कहते हैं वो चले जाते हैं, वो लेटर हमेशा एक पंचायत के लिए स्टैंडिंग ऑर्डर के रूप में एक जारी होना चाहिए, तो वो थोड़ी सी एक दिक्कत रही। बाद में फिर वो एक्टिविटी चालू हो गई, तो फिर हमारे कुछ स्टूडेंट थे उनके साथ मिलकर हमने एक तरीका अपनाया कि थोड़ा सा यहाँ पर सिंदूर हमने लगा दिया, लगाने से थोड़ा सा एक वो रिलीजियस इशू हो जाता है, हालांकि करना साइंस में ठीक नहीं होता, पर फिर भी किसी मॉन्यूमेंट को बचाने के लिए हमारे लिए एक कारगर तरीका था, और अब इसे कोई तोड़ता नहीं है, और आसपास में पहले गंदगी हुआ करती थी, वो गंदगी भी नहीं होती है। अपार्ट फ्रॉम वर्शिपिंग, द ट्राइबल्स एंड द अदर लोकल्स ऑफ द एरिया आर ऑल्सो फेमिलियर विद द साइंटिफिक इम्पोर्टेंस ऑफ दीज फॉसिल्स। दे रेगुलरली वर्क इन कलेक्टिंग देम एंड इंश्योरिंग देयर सेफ्टी। मतलब ये पत्थर ढूंढते तो बच्चे ने माँ ने सोभे ने पत्थर ढूंढ के लाके इकट्ठे करते थे, ये पाचिया है और ये गाय की खुर है, ऐसे ढूंढ के लाते थे और लाके इनको मेरे को बताते थे कि ये है, कहता अच्छा छाट के इनको रख देते थे। है बहुत सारा मतलब ये ढूंढ रहे, मतलब एक मार माँ थी, अंधी थी तो इसको मतलब दिखाता नहीं थे भी, वो अंदाज से ऐसा इसका अंदाज से निकालती थी, वो लाके इकट्ठा कर रहे थे मेरे के पुत्ते बेटा ये ऐसा है,
तो मैं पीछे इसको छान बीन इधर अलग अलग कर देता था और रख रहता था। फिर बाद में ये आते थे तो फिर ये ले जाते थे। जब ये हमारे साथ ये विशाल सर ने आया था यहाँ को जो पता लगा कि यहाँ क्या चीज़ मिलती क्या नहीं, उस समय ऐसे पता हुआ तो हम भी इनके साथ आने लगे। तब हमको पता हुआ कि ये सर ने ये काम करते हैं। जब से हम काम कर रहे हैं इनके साथ में तो ये भी चीज़ इन्होंने निकालते हैं और मिलती है इनको, वो चीज़ें हमें भी पता हो गया कि सर ने क्या क्या ढूंढते और किस चीज़ को क्या बोलते हैं। तो हम लोग भी काफ़ी सारी ध्यान रखना मन गया। जे सर ने बताए ये चीज़ें ढूंढो, ये अपने को ये ऐसे सुरक्षा करना है रखना है, तो हम इसी इनकी माध्यम से चल रहे हैं और आज भी इसकी सुरक्षा कर रहे हैं। और इससे जो पहले हमारे बाप दादा क्या करते थे कि ये पत्थर गुल आता है ना तो उसको गुल दगड़ा करके ने उसकी पूजा करते थे हम लोग, तो उसको रख के ने पूजा पाठ करेंगे। वो जैसा खेत में खेत की रक्षा करेगा वहाँ शिवलिंग जैसा बैठा देंगे, वो जब अपने मक्का को जो भुट्टे खाने के लायक आ गया तो पहला ये वो तोड़ के ने उसको 5 भुट्टे उसको चढ़ाएंगे, उसके बाद ही हम खाना चालू करेंगे। ऐसा उसको खेत का रक्षा करने के लिए तो वो परंपरा शुरू से चलती आ रही। हम लोग कोई समझते थे नहीं, हमारे बाप दादा नहीं जानते थे कि ये गुल दगड़ा ये अंडे है कि है। ये अब समझ में आया कि ये डायनासोर के अंडे है। तो ये अब जब पता चल गया कि क्या है, अब हमको पता चल गया तो वो चीज़ के लिए हम अब इतनी ध्यान रखते हैं कि अगर हमको एक निगाह में भी आ गया नहीं तो आगे जाके भी पीछे आके देखेंगे तो ही हमको चैन पड़ेगा, नहीं यार वो चीज़ वो है कि गलत है कि सही है, इतना उस पर हमको ध्यान रखना आ गया। कि इनको ऐसे मान रहे कि सर ने ये जिंदगी में सारी चीज़ें मिल जाएगी, सोना मिल जाएगा चांदी मिल जाएगी, लेकिन ये चीज़ अगर ख़त्म हो गई तो ये दोबारा मिलना नहीं है। इसलिए हम इनकी एक माध्यम से यही चीज़ पे बहुत ध्यान रख के चल रहे हैं और अभी भी हम उसके लगे रहे कि कहाँ पड़ा है, कहाँ निकल रहा है, किस को उसकी तोड़फोड़ नहीं कर रहा है, उसी से बचा के रख रहे हैं। Those who have been a part of the excavation process often form a lifelong connection with fossils. Gorabhai Chauhan was one of the workers involved in the excavations that took place in 1997. Curious about dinosaurs, he borrowed a book from one of the paleontologists, Shankar Chatterjee, and copied its contents to his notebook. 248 अब्बाजो वर्ष पूर्वे पृथ्वीनी सपाटी ऊपर विकराल प्राणियोंनी उत्पत्ति थई। सर्वप्रथम डायनासोर नामना सखत वर्णने जोड़ती कड़ीरूप प्राणियों उद्भव थयो। आ समय ने महाभयंकर मानवामां आवे छे। अब्बाजो वर्ष पूर्वे डायनासोर नामना केटलाक प्रकारना जंगली प्राणियों पेट घसड़ीने चालता। प्रागैतिहासिक समय दरमियान जंगलोमां रहेनार द एज ऑफ रेप्टिलेस ते पेट घसड़ीने चालवानो समय मोटा डायनासोर पूरेपूरा 100 फूट लोबा अने 50 फूट ऊंचा हता, जेवा के आर्जेंटिनोसोरस, सेरिस्मोसोरस, अल्ट्रासोरस, ब्रेचियोसोरस अने सुपरसोरस। તે વખતે તમારા પપ્પા આવેલા ને તે વખતે ઉદયસિંહ, આ જે ઉદયસિંહ ખરા ને ઉદાબડા એ જીવતા હતા, અમે એ અમે બધા તો જોડે આવેલા, તમારા પપ્પા આવેલા પહેલા તે વખતે આવા પથ્થર અથવાથી અવશેષોના જે ટુકડા ખરા ને એ લઈ જતા, અમે કીધું સાહેબ આ નહીં લઈ જાય, અમારી આ સાર્વજનિક સંપત્તિ છે। પછી ઉદા કાકા કોઈ કહે આ તો રાજાશાહી વખતના સાહેબ હિ ના કહે, અરે પણ અત્યારે તો લોકશાહી આવી જઈ, ગામની સાર્વજનિક સંપત્તિ ગણાય, હું ના લેવા દઉં, અત્યારે કોઈ પથ્થર ના લેવા દઉં, ભલા નહીં બેહી રહ્યો હું, ના લેવા દઉં, કારણ કે મારા ગામની સાર્વજનિક સંપત્તિ છે। Many students in the area started collecting fossils at a young age. Some of them are still involved in fossil conservation. सबसे पहले हम स्टोन टूल्स को ढूंढने जाते थे यहाँ पास में, कलेक्शन करते थे फ्री टाइम में। रेसेस टाइम होता था हमारा 2 बजे से 2:30 बजे के बीच में, आधा घंटा हम उस पर स्पेंड करते थे पूरा। उसके बाद धीरे धीरे सर अगली साइट्स पे ले जाने लगे, संडे सैटरडे जो छुट्टी के दिन हम घूमने लगे, फील्ड पे जाने लगे। उसके बाद फिर डायनासोर साइट्स पे गए हम लोग, वहाँ जाने लगे। फिर होता क्या था, गाड़ी वगैरह करते थे हम लोग, मोस्टली गाड़ी करते थे, ड्राइवर लोग जो होते थे वो हमारी साइट को डिस्क्लोज कर देते थे। उसके बाद क्या होने लगा कि हम ही लोग आपस में गाड़ी करते थे, खुद ही ड्राइव करते थे
वो खुद ही जाके कलेक्शन करके लेके वहाँ से आते थे। उसके बाद क्या होने लगा कि बच्चों को हम धीरे धीरे, जब हम मैं पास आउट हो गया था उस टाइम पे, फिर स्कूल के बच्चों को हम लोग साथ में लेके जाते थे कलेक्शन करने के लिए, उनको समझाते थे, दिखाते थे कि ये चीज़ होती है, ये चीज़ होती है। पेलिंटोलॉजी की स्टडी करते हैं तो इसमें हम सिर्फ फॉसिल्स की में हम फॉसिल्स कलेक्शन कर लेते हैं। कलेक्शन करने के बाद इनको एक पर्टिकुलर प्लेस पे प्लेस कर देते हैं। ओके, इसमें इकोनॉमिक जो सोर्स है, इकोनॉमिक सोर्स बहुत कम है इसमें। जैसे हम पेलिंटोलॉजी दी जैसे इंटरेस्ट है और स्टडी भी करना चाहें, बट इसमें इकोनॉमिक सोर्स ही नहीं है, तो फिर जैसे कि इकट्ठे करके रख दिए मैम, तो फिर आगे जो भी वर्क करें उसमें जो भी इन्वेस्ट करना हो वो स्वयं का लगाना पड़ता है मैम। इसमें जैसे गवर्नमेंट्स या अदर जो भी एजेंसीज है वो इसमें हेल्प नहीं कर पाती। मेरा मन, मतलब जो बोलते शौक, वो इसी फील्ड में है, बट आगे फ्यूचर नहीं है उसमें। मैंने 5-6 साल इसमें देख लिया है, बट इकोनॉमिकली कुछ नहीं हो पाया। आगे पढ़ने के लिए है पर प्रॉब्लम फाइनेंशियल प्रॉब्लम ही है। बाकी मतलब कोई बोलते हैं कि लड़कियों को बाहर नहीं जाने देते हैं, ऐसा वैसा बोलते हैं। और मेरे एक फ्रेंड भी है, उनको बोल रहे हैं, मतलब किसी के पढ़ने में किसी की रुचि रहती है पर उनको बाहर जाने नहीं देते हैं। अनअवेलेबिलिटी ऑफ ऑप्शंस एंड रिसोर्सेज फॉर एजुकेशन इज एन इंस्टीट्यूशनल प्रॉब्लम। इट रिफ्लेक्ट्स द जनरल कंडीशन ऑफ सेंट्रल इंडियन यूनिवर्सिटीज एट द मोमेंट। Our university is neither central nor state, so we are facing funding problems, and UGC has put a ban on recruitment for maybe 3-4 years now. So for the last so many years there are no people are getting retired and there are no new recruitments, and because our department is a center of advanced studies department and one of the earliest departments, and since 1954 I guess we have been like one of the best departments in paleontology and stratigraphy. So now we have like earlier there were 24 faculty, now we are almost down to 10 or 11, and out of those there are only 2 or 3 paleontologists left. In universities, there is a lot of problem of teaching faculty. Mm. Most universities and even IITs actually, they are running at about 50% of the required faculty strength. So we do not have enough teachers really. This problem is perhaps even more acute in universities. So that's one problem. The other problem is in universities, we do not have the adequate infrastructure for carrying out research, whereas in research institutes infrastructure is not a problem. We have most of the equipments and instruments that we need to do our research. Isme ek to colleges is kam hai iske fossils ke jo apne ko aage badha hai jo wo hai pure india mein bahut kam colleges hai jahan pe apne ko iska knowledge milta hai, jahan pe apan pad sakte hain. और थर्ड थिंग है कि अपने को एक साथ गाइड चाहिए कि कोई अच्छे से अपने को गाइड कर सके उसके बारे में, कि बता सके अपन, जिसके साथ अच्छे से वर्क कर सके, गाइड मिलना चाहिए। दीज फॉसिल्स एंड द साइट्स वेयर दे आर फाउंड हैव इमेंस साइंटिफिक इम्पोर्टेंस एंड कमर्शियल पोटेंशियल। डिस्पाइट दैट दे हैव बीन इग्नोर्ड एंड निग्लेक्टेड बाय द गवर्नमेंट। वेरी लिटिल हैज बीन डन टू कंजर्व देम, promote their research and showcase them to the world. In 81, after the site was discovered, so between 81 and 97, a lot of vandalism did take place. A lot of fossils got stolen, eggs got stolen, and they were being sold. But after 97 also, when we got the site and all barricaded, because we had no guards at the site, we had no people manning the area, they were not here to protect. So at that time also, in spite of the barricades and all, a lot of fossils were being stolen and were being sold. Not that it's a big market in India, but there were some buyers, and that was a very sorry state because a lot of good specimens have got lost in the process. So that's going to be very difficult when you're actually going to do the research now in the future and these important pieces are gone. So it's like losing a very important piece of a puzzle. So how can you make the whole puzzle if there are some important pieces missing?
To the best of my knowledge, there is no law in this country that protects fossils. Okay? As of now, anybody can go to a fossil site and collect fossils and just take away. Unlike in many other countries where they have specific laws actually as to who can collect fossils, okay, who can, you know, study fossils. There have been multiple incidents of theft of eggs and other bones from the Balasanor site. So from this rock, you can see by the cut marks here that this whole portion of a rock which had eggs inside, the whole portion was taken away. But two or three of the eggs are still remaining. But the other eggs which were in that portion, they got stolen. So the whole rock which was still here where this bush is, small little shrub is, till there, this rock was there which contained some of the eggs. So the whole thing was stolen. So nothing was done to trace that, or nothing was done to... No, we don't know who did it, because you see, even though the area was fenced off, we didn't have good adequate patrolling. And we don't have those stringent laws which would kind of put people behind bars for stealing eggs, because for a layman, these are not eggs, they are just stones. And I think India does need very stringent laws when it comes to the preservation and protection of fossils. In one case which occurred around 7 to 8 years ago, the theft was done in a precise manner with the use of sophisticated tools. See, you can yourself be the judge. Yeah, then how beautifully they have been stolen. who do you suspect? No idea. I don't know. And you have to know how to actually... Yeah, I mean, as I mentioned this, it was sophisticated instruments. But nonetheless, they left the eggshell there. Can you see the eggshell? You can see that's just another layer. Just like coconut, mein wo malai ka layer nahi hota. Wo layer dekh sakte na aap. That's the eggshell. Like that's the inside of the shell. Outside is, you can see what. अच्छा मैं कह रहा था कि अगर कोई आता है तो कोई अगर खरीदना चाहे अंडा तो कोई मतलब अवेलेबल कराता है क्या यहाँ पे कोई? वो ये जो रेयोली आप गए थे ना, वहाँ कोई ऐसा लोग है जो उसके पास है तो वो दे देता है, लेकिन वहाँ कोई नहीं, वहाँ होता भी नहीं, ये सिर्फ रेयोली में ही। रेयोली में लोग हैं ऐसे जो अभी भी बेचते हैं। हाँ। तो लेकिन क्या है कि आप वहाँ ये सब लेके गए तो वो ऐसा समझते है कि ये कोई गवर्नमेंट के सर्वेंट है, इसीलिए आप नहीं देता। नहीं तो वैसे जाए तो दे सकता है, दे सकता है, अभी भी बेचता है वहाँ पे कोई है ऐसा तो दे, नहीं तो नहीं कुछ मिलना मतलब मुश्किल है। आपने मुश्किल मिल तो जाता काफी टाइम, नहीं एक दो दिन वहाँ जो आप घूमते तो मिल तो जाता, नहीं मिलता ऐसा भी नहीं है बिना कैमरा वैमरा कर। We went there, we're actually looking for some nesting site because she's Harsha is doing her PhD. So we wanted to see the sites, and then we're waiting there to we went inside the park, and then after that somebody came and said that you're looking for the eggs. He said yes, then he said if you want we can, I can bring one. So then he said he brought the egg actually, and it's off egg which is cut, and he said 5,000. Fossils are also lost in other ways. Where there is no encroachment from villagers or no mining industry, cement factory or coal mining taking place, there is no problem. But wherever there is this lignite or coal factory or cement factory, these people just come and remove the overburden from fossil sites and then dump these materials somewhere else. So this is a major challenge. The other challenge that I see is that when fossils are studied, when the paleontologist retires from his surveys,
these fossils are just left unattended. They are left orphaned. So there is no proper place, no national repository for these fossils where they can be permanently stored. I am going to retire after 5 years, and all my collections, all my the specimens that I have collected, where will they go? So because once I leave, people who are here, they may not be interested in these things. They may just dump them somewhere for this, because they need space. So ultimately they will be lost. So some of them are very important because these are the specimens, holotypes, or the type specimens for the new species that I have made. So if they are lost, what will happen? I mean, in future somebody wants to study those fossils, they will not be there. So for that we need a sort of place, a repository. So that is not there in India. That's the main problem. So most of the people, it happened with many people, even in recent times, that their specimens were finally thrown away. See, what is losses in the sense, because we could not, a lot of samples are not gone. They are all gone. So we don't know, I mean, how much we have lost, but we have lost quite a lot. So this museum was commissioned by the Tourism Department of Gujarat, and it got ready by 2011. From that day, it was just an empty shell. What you see right now is all a lot of renovation work going on. So for the empty shell, now they are filling it up very soon with exhibits and models of dinosaurs, everything related to dinosaurs and prehistoric era. So as you can see, a lot of work is going on. But a lot of initial work is still left to be done. This year we have proposed new gates. Because it's such a huge area, it's such a large area, we require gates, especially at the hatcheries. And even at the main entrance, we require slightly bigger gates. We have also proposed a new parking space. It has been approved from the district level. It's up for approval in Gandhinagar. A parking space so that the cars, the vehicles don't go inside the fossil park, because impact can damage the fossils. Also additionally, basic facilities like drinking water, toilets, all of sitting areas, all of these things are being planned at the preliminary level at the park. मैं मेरा बड़ौदा से देखने के लिए आए वहाँ से बड़ौदा से क्या है कि वो हमने पुस्तक में पढ़ा था पहले कि डायनासोर ऐसा ऐसा बालासुनूर में जो वर्ल्ड हेरिटेज में पसंद हुआ है तो हमको वैकेशन है तो हम बच्चे को लेके घूमने के लिए रियल देखने के लिए कि वहाँ इधर आए हैं बालासुनूर में हाँ वो तो क्या वो रियल में हमने पता चला कि इतना बड़ा वर्ल्ड हेरिटेज में जो पसंद हुआ और वहाँ क्या है वो ज़्यादा विकास नहीं हुआ उससे हम नाराज है क्योंकि सरकार को उसको ध्यान रखना चाहिए और वहाँ आजू बाजू के एरिया को विकास डेवलपमेंट करना चाहिए वहाँ पानी का व्यवस्था नहीं है तो पानी का व्यवस्था करना चाहिए और थोड़ी सी दुकान चाहिए जो चाय नाश्ता मिले ऐसे होटल चाहिए वो नहीं है Near the fossil site in Dhar, a museum was constructed 2 decades ago. यहाँ पर जो धार जिले में जो फॉसिल कंजर्वेशन की जो कहानी चालू होती है एक्चुअली यहाँ बहुत पहले से मरीन फॉसिल पे मरीन इन्वर्टिबेट्स पे यहाँ पर काफ़ी पहले से काम होता रहा और करीबन 60-70 साल पहले भी यहाँ पर काम होता रहा है पर यहाँ पर रिसर्च के साथ फॉसिल के साइट्स के कंजर्वेशन को लेकर कोई मुहिम चालू नहीं हुई थी
ये सब जो कहानी चालू होती है ये लगभग होती है 92 में मैं मास्टर डिग्री कर रहा था, साथ में आसपास के फील्ड भी करता था, पर पर्पस कुछ ऐसा नहीं था कि ना तो रिसर्च करना था और ना ही आपका कि हमें कोई पार्क डेवलप करना है, केवल कलेक्शन के लिए। फॉसिल बहुत सुंदर होते हैं और आप भी जब देखेंगे तो आपको भी इच्छा होगी कि इसका हम कलेक्शन करें। तो जैसे एक हमेशा एक सामान्य तरीके से शुरुआत होती है, इस तरह की कुछ शुरुआत थी। काफ़ी सारे मेरे पास फॉसिल कलेक्ट हो गए थे, बहुत अच्छी सुंदर डाइवर्सिटी थी। तो बहुत ही एक नॉर्मल बेसिस पे वो सारा एक हमारे था कि साहब किसी तरह से बच जाएं, और बस चाहते थे कि जहाँ बहुत फॉसिल रिच एरिया है वो किसी तरह से प्रोटेक्ट हो जाए। तो ये बात करीबन 1996-97 की है। उस समय यहाँ पर डॉक्टर राजेश राजौरा कलेक्टर थे, उन्हें हमने एक सब प्रपोजल सबमिट किया कि आप जो ये साइट्स हैं और आप इनको आप नेचुरली प्रोटेक्ट कीजिए। तो उनको हमने प्लानिंग भी दी और उन्होंने उस समय के जो DFO थे मैडम समिता राजौरा, उन्होंने साइट्स का काफ़ी विजिट वगैरह भी किया। उनका बहुत इंटरेस्ट था और उन्होंने बहुत ही एक सपोर्टिव हमको किया। तो उन्होंने कहा साहब कि आप जो यहाँ क्यों रखते हैं, आप इसको मांडू में रखिए, टूरिस्ट प्लेस है, लोग इसको देख भी पाएंगे। But it does not have much to show anymore. क्या कि टूरिस्ट आते हैं तो दिखते हैं क्या जैसे मतलब कम मतलब लगता है उनको देखने के लायक चीज़ें, मतलब थोड़ी और चीज़ें हो जाएगी तो बहुत सारे तो और थोड़ा मेंटेनेंस यहाँ पर बढ़ जाएगा। अगर टूरिस्ट आएगा तो हमारी दुकान भी चलेगी यहाँ पर। इतना मेंटेनेंस करा मैंने, दिल खुश करके मतलब मेंटेनेंस करा था यहाँ पर जी। यहाँ पर मैंने गुलाब करीब इतना इतना बड़ा कर दिया था यहाँ पर 5 साल में, फूल बहुत सारे इतना सौंदर्यकरण बना दिया था। तो आप कोई जवाब नहीं कि आप जाने की इच्छा नहीं करती मतलब बाहर, कि अपना यही अच्छा लगता है। ये करीब हो गए मैडम करीब 10-11 साल का, 10-15 साल हो गए। ये पानी ख़त्म हो गया था मैडम, जैसे हमने जो विधानी विभाग में हम काम कर रहे थे, मजदूर कर रहे थे, हमने अच्छा काम करा, मेंटेनेंस अच्छा करा, इसके बाद हमने जनपद को हमारा साहब ने सौंप दिया था। इसके बाद क्या कि एक दाग कुछ भी नहीं था, मतलब कोई ध्यान नहीं दे रहा कि हो गया, इनका जो बजट था वो ख़त्म हो गया तो सब पौधे मर गया। द जनपद पंचायत इज अ लोकल गवर्नमेंट बॉडी विच वॉज गिवन द ड्यूटी ऑफ मेंटेनिंग द म्यूजियम, बट दे डू नॉट हैव द फंड्स टू मेंटेन इट। महीने के क्या वहाँ तो जो है जो बारिश के टाइम जो सीजन रहता है टूरिस्टों का, वहाँ ज़्यादा साल में, साल क्या 2-3 महीने का जो सीजन होता है उसमें 30,000 या 40,000 से ज़्यादा उसकी इनकम नहीं होती है टिकट से। बाकी टाइम तो वैसे ही रहता है, कुछ टूरिस्ट कुछ भी नहीं आता वहाँ। तो यही है, दूसरा तो कुछ होता नहीं ज़्यादा, कोई उसका फ्रेंड उसकी पुताई वगैरह या जो डायनासोर वगैरह बने हैं ये होता, तो फिर कोई पैसा सेंक्शन जिला स्तर से होता तब काम होता है उसका। जिले से जिला परिषद का से, हाँ वहाँ से पैसा वहाँ से देते हैं तो वो बड़ा काम होता है तो वो वहीं करते हैं उसमें। और बाकी मतलब जो छोटे मोटे काम होते हैं वो, हाँ वो टिकट की जो इनकम होती है उससे कर देते हैं हम लोग, सैलरी उसी टिकट से देते हैं। और पर जब सीजन में नहीं है तो फिर अब अगला जब पैसा आता तब देते हैं उनको। तो तब उस टाइम तक केयर टेकर कैसे काम करते हैं? अब करता है मतलब क्या करें, वहीं के हैं तो कर लेते हैं हम लोग, मतलब बिना पैसे के काम करते हैं। अब जब पैसा आ जाता है तब उनको पेमेंट कर देते हैं। जिले की तरफ से कोई पैसा नहीं आता है, जो टिकट का पैसा आता है उसी से पूरा मैनेजमेंट होता है उसका, जिले से कोई पैसा नहीं आता है। There are only 2 men employed to work in the museum. जी वो अशोक बेरांगी दिन में है, मैं रात में करता हूँ और पूरी जवाबदारी मेरी पूरी यहाँ की, पूरी जवाबदारी डायनासोर के अंडे वगैरह को देखना, जो चीज़ें छोटी मोटी अवशेष वगैरह वो देखना है, पेड़ के जीवाश्म इनको देखना है, पूरा काम ही दिन और रात का संभाल लेता हूँ मैं पूरा जी। हमारे अलावा कोई है भी नहीं है, 2 अकेला। बहुत कठिन की व्यवस्था करनी पड़ती है, बारिश में तो दिन रात एक होती है हमारे लिए, क्योंकि टूरिस्ट ज़्यादा आते हैं देखने के लिए, उनको पूरा संभालना पड़ता है, कौन सी चीज़ें कहाँ पड़ी कहाँ से कहाँ है, पूरी जवाबदारी है अपने ऊपर। खुद की मुश्किल पड़ रही ना ये बात हो जा रही है ज़्यादा करके, कि मैं अकेला आदमी क्या कर सकता हूँ यहाँ, और तनख्वाह भी कम है मेरी, जिसके बाद में बहुत परेशानी आती है, सबको जलना है, लड़ाई झगड़ा कर लेते लोग हैं उनकी टिकट के बारे में, इतना टिकट ले रहे फलाना ढिकना,
5-5 रुपए के लोगों परेशान कर देते हैं, फिर संभालते, फिर जिसके बाद में करते हैं हम, फिर जैसा तैसा बोलते हैं साहब को, फिर बारिश में एक आदमी बढ़ा देते हैं 1 महीने के लिए, फिर बंद कर देते हैं, 1000 रुपये में नहीं पुरता, कोई आदमी करने के लिए तैयार नहीं है इसीलिए। Because of little security, precious eggs have been stolen from here as well. The local authorities here have little understanding of the importance of fossils. Funds are unlikely to be allocated to a museum when there are more urgent requirements of the people living here. There is little scope for progress without the involvement of paleontologists and government science departments. This lack of involvement is also reflected in the museum information plates. Despite being a government-sanctioned science museum, some of the ideas here are pseudoscientific. The people who have involved themselves in the conservation process have managed to protect many fossils, but they have also brought in their own ideas associated with fossils. These ideas don't always comply with established scientific facts. क्या नेशनल फॉसिल के लिए हम जब बात करते हैं तो क्या हम छोटी सी गैलरी बनाते हैं, उसको हम कॉलेज स्कूल में इस्तेमाल करते हैं, हम उसमें रिसर्च पेपर करते हैं, म्यूज़ियम बना देते हैं, नेशनल पार्क बना देते हैं, पर क्या ये कहानी यहाँ रुक जाती है? क्या इससे कुछ अच्छा और हम कर सकते हैं? तो ऐसा हमने पाया, और ऐसा है भी, कि आप जीवन का दर्शन जीवाश्मों को लेकर आ सकते हैं। दूसरा, यदि कोई विज्ञान की परंपरा आपकी पुरानी है तो उसको किस तरह से लिया जाता है, ये आम लोगों को सोचने की बात है। विज्ञान को सीधे उस परंपरा को लेना चाहिए, और हमारे जो रिकॉर्ड्स हैं उस रिकॉर्ड को लेना चाहिए। तो हम चाहते थे कि पौराणिक पैलेंटोलॉजी पे हम कुछ काम करें, पर इसको सीधे गवर्नमेंट एक कोई एजेंसी बनाकर आप वो सारी बातें नहीं कर सकते, क्योंकि वो रिलीजियस इशू होता है, कुछ और होता है। पर आप लोग एक रुचि देखें, आप बहुत अच्छा काम करते हैं, उसको देखने वाला एक भी नहीं है, तो वो किस काम का? और आप छोटा सा काम करते हैं और पूरी दुनिया उस पर टूट पड़ती है, लोगों के इंटरेस्ट का है? तो हम लोगों के लिए काम करते हैं, विज्ञान हम लोगों के लिए करते हैं, ये टेक्नोलॉजी का जो रिवाज है उसका जो नियम है। इस लिहाज से हमने साहब कि हम जो पौराणिक जो पैलेंटोलॉजी है उसमें जितनी कहानियाँ हैं, जो मेंशन है, जिस फॉसिल का जिक्र है, हम क्यों ना उन लोगों को दिखाएं जिसके लिए वो इतना मन में अपना जो जगह रखते हैं। तो उसके लिए मैं एक म्यूज़ियम बनाना चाहता था, बहुत सुंदर मूर्तियाँ बनाना चाहता था जो विज्ञान और उनके जो पौराणिक आइकॉन्स हैं उनके बीच की हों, और लोग आएँ और जिस धर्म के लिए जो हम जो है हम अंधविश्वास की बात करते हैं वो हमारा प्रगाढ़ विश्वास और ज्ञान माने वो बोध जगाए, तो हम उस काली दुनिया से निकल कर हम जो उजाले में आए, प्रकाश में आए। और जो आप ये पौराणिक पैलेंटोलॉजी की बात कर रहे हैं, क्योंकि आपका एक ये भी मोटिव है, तो आप मतलब इसको आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंस रखता है जी जी, तो आपने ऐसे थोड़ा रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन से कभी मदद लेने का नहीं सोचा, क्योंकि उनके लिए भी काफ़ी इम्पोर्टेंस रहेगा इसका? हाँ, वो देखिए, वो मानसिकता मुझे आज तक समझ में नहीं आई है। मैं आसपास बहुत सारे भंडारे देखता हूँ जो लाखों रुपए के होते हैं, फिर बहुत सारी जो रिलीजियस हमारी एक्टिविटी होती हैं, या दीपावली हो गया, लोग पटाखे बहुत सारे फोड़ देते हैं, धार्मिक जुलूस में जो बहुत सारा हो जाता है। मैं नर्मदा को लेकर सबके सामने मांगता तो नहीं हूँ, पर उनको सारी कहानियाँ सुनाता रहता हूँ कि मैं जैसे आपसे कहता हूँ कि एक मैं छोटी सी आपसे बात बताता हूँ। बाघ के पास एक जगह है, पुराण में एक मयूर कल्प का डिस्क्राइब्ड है। बहुत वर्षा होती है, बादल जो है लाखों साल तक छाए रहते हैं, बिजली चमकती थी तो पहाड़ के चोटियां दिखाई देती थी, पूरा समुद्र में डूबा था। वहाँ पर शार्क होने का वर्णन है। मैं पूरी नर्मदा को कई बार घूम चुका हूँ, शार्क के फौसल कहीं नहीं मिलते हैं। यदि शार्क के बारे में कहीं भी लिखा है तो इस जगह के बारे में लिखा होगा जहाँ हम बैठे हैं। तो शार्क डिस्क्राइब्ड है, वहाँ पर पेबल स्टोन बहुत मिलते हैं जो बारिश से बने हैं, वो पेबल स्टोन रोलिंग स्टोन डिस्क्राइब्ड हैं, पूरा वहाँ पर जो है पूरी जियोलॉजी डिस्क्राइब्ड है। और उन संदर्भों को लेकर, उन रेफरेंसेस को लेकर और इन फॉसिल को लेकर हम जो बता सकते हैं कि साहब हम जो है 6000 साल पहले ज़मीन के अंदर उन फॉसिल को देखकर हम बता चुके थे क्या हुआ था। मेरे पास बाघ केव्स के अंदर, बाघ जो यहाँ की जो बाघ केव्स हैं, एक नदी का नाम है बाघनी और एक का हथनी रिवर्स है, और जगह जगह आप देख रहे हैं मंदिरों में जो होता है बाघ और हाथी, हाथी के ऊपर बाघ,
इस तरह से क्या होता है, आइकॉन्स बने होते हैं, कीर्ति पुरुष आता है बनाता है, तो आप जो है हम बहुत आसानी से बता सकते हैं वहाँ की जियोलॉजी का है। मंदिर का जो ऑर्नामेंटेशन होता है, जो उसका एलिवेशन होता है ऑर्नामेंटल, उसको देखकर हम आसपास की पूरी जियोलॉजी और उसका जो हिस्ट्री है उसको हम डिस्क्राइब अपने तजुर्बे से बता रहे हैं, ये कहीं मिलता नहीं कर पाते हैं। तो जो आप बोल रही हैं ये सब हमने इस तरह की बातें लोगों से की हैं, पर बिना मांगे या उन्हें लगना चाहिए कि साहब हम छोटी सी ज़मीन कर देते हैं या नर्मदा किनारे जहाँ पर इस तरह की एक्टिविटी हम उसको एक मॉन्यूमेंट बनाने में मदद कर देते हैं, तो इस तरह से तो उस तरह का रुझान लोगों में नहीं है। This slow pace of development is leading to some amount of disenchantment in the locals who have been working for the protection of fossils. And I feel very disheartened because this is considered to be the world's third largest dinosaur fossil excavation site, second largest hatchery, and still there is so much negativity or so much of stepmotherly treatment, stepdaughterly treatment you can say, being meted out to this fossil park, considering it's such a huge potential in terms of tourist or paleontological aspects. We have international tourists visiting here. So many times I do feel that why are we sidelined? Why is the work not happening at the pace it should happen? It's happening, but not at the pace it should happen. I mean, we've waited for 21 years for this site to come up. The museum has been ready since 2011. But as I mentioned, let the bygones be bygones. And I would like to focus on what's happening today and what's going to happen tomorrow. Seeing all this development here now, from what I've seen before, I think I'm happy. But still, I'll be very overjoyed if this gets done very quickly. Because people are coming, they definitely are getting disappointed. Because there's nothing to see right now. वो डायनासोर का पूरा क्या सोचा है, तो सभी लगभग 50% गांव वालों को इसकी रोजगारी मिल सकती है। सरकार वो डायनासोर के बिल्कुल धीमी गति में काम शुरू लिया है, जो वहाँ क्योंकि वो अंतर्राष्ट्रीय ये जगह है, तो सरकार इसमें कोई रस नहीं है ऐसा मेरे मालूम पड़ता है। वो गाँव वालों को तो ऐसा पहले जो संशोधन हुआ इसके बाद वही वर्षों में सबको ऐसा हुआ था कि अपना गांव और साइड में दूसरे गाँव वालों को भी ऐसा था कि रेगुली गाँव वालों को रोजगारी पूरी मिल जाएगी और सुखी हो जाएगा, मगर कुछ हुआ नहीं। The locals who have been working for protection and preservation of fossils have gone through many struggles, but they have persisted in their efforts for years and continue to do so. The students here understand the importance of fossils, so they give hope for the future. Ma'am, actually apna science hai. Inme inko waste to hone nahi denge. Bachana to padega fossils ko. Isliye main hum site pe gaye aur inko save kiya sir. Ma'am. India's fossil record is not just restricted to dinosaurs. It goes much beyond that. To protect it, a lot still needs to be done.